हाय गाइस, अस्सलामु अलैकुम। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि सबवे सर्फ हैक किस तरह करते हैं। ये मेरे पास आम सबवे सर्फ है, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। तो सबसे पहले तो आपने किसी भी ब्राउज़र में आ जाना है, जैसे कि गूगल, और यहाँ पे आपने लिखना है android-1.com। तो जब आप ये सर्च करेंगे तो आपको कुछ ऐसा शो होगा। तो यहाँ पे आपने ऊपर सर्च में लिखना है सबवे सर्फर। ये नाम हम आपको सर्च गलत कर लिया। ये देखें, अगर हम गलत लिखेंगे तो ये शो नहीं होगी फाइल। और अब आपने बिल्कुल सही नेम देना है। अगर थोड़ी सी भी मिस्टेक हुई तो फाइल नहीं से आएगी। ये देखें, अब मैंने सर्च किया दोबारा से, ये देखें सर्वे ये आ सामने गया। आ गई है। और ये आपने इसको खोल लेना है, ये डाउनलोड। क्या पता क्या। और ये आप देखें, ये है फाइल, इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। ये कुछ सेकंड चलेंगे, जब ये सेकंड मुकम्मल हो जाए तो आप डाउनलोड कर सकते हैं ये गेम। जैसे ही और टाइम ख़त्म हो गया आप इसके हम ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगी। और ये गेम मैं पहले ही डाउनलोड कर चुका हूँ। चलो दिखाते हैं आपको। ये आप फेक वीडियो मत समझना, क्योंकि हमने ये रियल में करा है और हमारे पास ये हैक ऐसे ही हुई है। और ये देखें, ये आ गया हमारे पास डाउनलोड करने से। ये हमने यहाँ से इंस्टॉल कर लेनी है। तो दोस्तों, ये मेरा पहला वीडियो है, इसे आप लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। और जो आपको समझ नहीं आता वो कमेंट में लिख दें। ये हमारा पहला वीडियो है। My name is Tabish and his name is Umair. Please subscribe एंड कमेंट प्लीज़। ये देखें दोस्तों, ये इंस्टॉल हो चुकी है। अब मैंने इसे डन कर दिया है और ये आ गई है। और इसे अब हमने क्लिक ओपन कर लेना है। ये लोडिंग हो रही है। दोस्तों, लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हमारी पहली वीडियो, हम और भी वीडियो आपको दिखाते रहेंगे। और इसमें एक मज़े की बात है कि ये रूटेड के बगैर ही हैक हो जाती है। कुछ गेम ऐसे होते हैं जिनके लिए आपको इतना बड़ा रूटीन करना पड़ेगा, लेकिन उनसे वारंटी खत्म हो जाती है। हम वो वीडियो भी चढ़ाने वाले हैं थोड़े ही दिनों में। तो दोस्तों, लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़। और जो बात आपको समझ नहीं आती वो कमेंट में ज़रूर लिखें। सब्सक्राइब करने से आप हमारी अगली वीडियो भी देख पाएंगे। आप शायद रस्टी गेम भी हैक कर सकें, जैसे टेम्पर रन 2, ऐसी गेम, बैट टारगेट भी, बहुत सी ऐसी गेम है, शेडो फाइट 2, बसिंग, काफ़ी गेम्स हैं। जो आपस हम में अभी आइडिया हैक करेंगे, आप हमें बताएं, हम वो गेम आपको हैक करके देंगे। तो देखते हैं ये गेम हैक है या नहीं है। और ये देखें, जैसा कि आप देख सकते हैं, हमारे पास बहुत सारी चाबियां हैं और बहुत सारे कॉइन्स हैं। हम चाहें तो लॉगिन तो फेसबुक भी कर सकते हैं, ये ऐसे ही है। आप अपना रिकॉर्ड दिखाएं और अपने दोस्तों को बनाकर दिखाएं। तो दोस्तों, लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़। शुक्रिया।